ये चेक करो, लाइफ ऑफ रोडिंग महिंद्रा थार की हमारे सामने। एंड एलॉयज़ वगैरह लगा के कार मॉडिफाई की है बढ़िया तरीके से। एग्जॉस्ट भी मॉडिफाइड है बिल्कुल, नेक्स्ट लेवल आवाज़ आ रही है बिल्कुल एग्जॉस्ट से। अब बड़ी बढ़िया वाली ज़ीरो। भाई जो इनका बंदा सामने रील शूट कर रहा था वो तो पूरा धूल में भर गया।